aspect. Now, please understand it very carefully, because the students tend to get confused here. Here they get confused. Now, what am I trying to tell you is that I told you here, listen, that there are two modes of winding up, compulsory winding up and voluntary liquidation. Okay. Now, look at this. Okay. I'll just change the ink color because already the slide has become very dirty. Okay. Look at this. Here it is saying Companies Act. So whatever we have done till now, that the process of compulsory winding up, which is done by the tribunal, it is governed by tribunal. Okay. It is governed by tribunal. Fine. Got it. Another aspect, which is voluntary liquidation, okay, which is voluntary liquidation, is governed by insolvency and bankruptcy code. I've written IBC again, and this code should not come here because it's already written insolvency and bankruptcy code 2016. Now you will ask, what is insolvency and bankruptcy code, ma'am? I will tell you what is insolvency and bankruptcy code. Basically, this insolvency and bankruptcy code has received the assent of the president on May 2016 and it became functional from 1st December 2016. The basic focus of this insolvency and bankruptcy code is to bring the insolvency process under the ambit of this particular law. That means that, you know, it consolidates the existing framework by creating a single law for insolvency and bankruptcy. Okay. When, you know, there is a timeline. A lot of amendments have been done, but we will not go into such intricacies. I would just want to tell you, if a corporation wants to liquidate voluntarily, then it comes under the section 59 of insolvency bankruptcy code, right? So coming here, pehle kya hota tha ki voluntary winding up bhi tribune companies act govern karta tha, okay? But jab se ye IBC 2016 aaya hai, now this is governed by IBC code 2016 under section 59. अब आपको दो चीजें याद रखनी है. आप दो तरीके की चीजें देखोगे इसके अंदर. आपने बहुत ध्यान से मेरी बात सुननी है. एक है वॉलंटरी लिक्विडेशन ऑफ कॉर्पोरेट्स. ये है ये. दिस इज द सेम थिंग विच आई एम टॉकिंग अबाउट हियर. ओके. मोड्स, ये हम क्या कर रहे हैं, कंपनी को लिक्विडेट कर रहे हैं. वॉलंटरी लिक्विडेशन ऑफ कॉर्पोरेट्स. A corporate person मतलब कोई company which intends to liquidate itself voluntarily and it meets the condition of the requirement as prescribed by the IBC may initiate voluntary liquidation procedure under chapter 5. मतलब कुछ conditions हैं, वो अभी हम करेंगे. अभी मैं आपको बताती हूँ वो सब क्या है. तो ये है voluntary liquidation of companies under this particular IBC 2016. ये जो ऊपर लिखा है, where any corporate debtor commits a default, ये अलग प्रोसेस है. insolvency and bankruptcy code का एक अलग प्रोसेस है. ये दोनों सेम नहीं है. इसमें डिफरेंस क्या है? सबसे पहला डिफरेंस ये है, ये जो वॉलंटरी लिक्विडेशन हो रही है ना कंपनीज की, इसके अंदर कंपनी ने कोई डिफॉल्ट नहीं करा होता. इसमें देर इज नो डिफॉल्ट बाय द कंपनी. किसी भी तरीके का फ्रॉड, डिफ्रॉड नहीं किया, कोई भी तरीके का कंपनी ने डिफॉल्ट नहीं किया कि उसने कोई डेट देना था और उसने डेट नहीं दिया. ऐसा कुछ भी कंपनी ने नहीं किया. तो
इस केस में डेक्लेरेशन ऑफ सॉल्वेंसी होती है। अब डेक्लेरेशन ऑफ सॉल्वेंसी एक बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, आप नोट कर लो कि डेक्लेरेशन ऑफ सॉल्वेंसी, मैं डेक्लेरेशन ऑफ इनसॉल्वेंसी नहीं कह रही हूं, वो ऊपर वाले में होगी, इस वाले में हम अभी इसको कर रहे हैं, पहले वी आर डूइंग दिस वन, ठीक है। आई एम डूइंग वॉलंटरी लिक्विडेशन, इसके अंदर क्या है, देयर इज डिक्लेरेशन ऑफ सॉल्वेंसी बाय द कॉर्पोरेट। नाउ व्हाट इज डिक्लेरेशन ऑफ सॉल्वेंसी, इसके अंदर बोला जाता है, पहले ही डिक्लेयर कर दिया जाता है बाय मेजॉरिटी ऑफ द डायरेक्टर्स ऑफ द कंपनी कि भाई हमने, दे हैव मेड अ फुल इंक्वायरी into the affairs of the company, they have made complete inquiries into the affairs of the company and they have formed an opinion ki company has no debt, it has no debt, aur agar koi debt hai bhi to they will be able to pay off that debt with the proceeds of the voluntary liquidation. Samajh mein aa rahi hai? Aur ye डायरेक्टर्स एफिडेविट पे देते हैं कि हम ये अंडरटेक करते हैं कि हमने सारे इन्वेस्टिगेशन कर लिए हैं, हमारे ऊपर या तो वो लिखेंगे कि कोई डेट नहीं है, ओके, या फिर वो लिखेंगे दैट हमारे ऊपर जितना डेट है हम लिक्विडेशन के बाद, मतलब एसेट्स को रियलाइज करने के बाद हम वो डेट चुका देंगे। और हम जो लिक्विडेशन कर रहे हैं वो इसलिए नहीं कर रहे हैं कि हम किसी भी आदमी को डिफ्रॉड करें, तो ये वॉलंटरी लिक्विडेशन है कि वो कंपनी को बंद करना चाहते हैं, ठीक है। मेरी बात ध्यान से समझना क्योंकि मैं धीरे धीरे इसलिए बोल रही हूँ, बच्चे कंफ्यूज होते हैं इसके अंदर, प्लीज अंडरस्टैंड इट। तो ये इसलिए शुरू होता है, इसके अंदर किसी भी, देर इज नो कमिटमेंट ऑफ, दैट इज देर इज नो डिफॉल्ट बाय द company, there is no default, please understand, okay, इस case में there is no default। अब हम कुछ steps हैं इसके, वो पढ़ लेते हैं जो आपको काम आएंगे, बहुत ज्यादा काम आएंगे। okay, I'll just get it, just give me a second. Okay, this is what the voluntary liquidation talks about. ये हमने करना है, बहुत जरूरी है। जो voluntary liquidation होता है वो इस तरीके से होता है। Oh, what am I doing? Okay, अब आप ध्यान से देखिएगा। सबसे पहली बात जो हम बात कर रहे हैं, submission of declaration to ROC. ये स्टेप वन है, टू पे इट्स ड्यू एंड नॉट बीइंग लिक्विडेटेड टू डिफ्रॉड एनी पर्सन, राइट। डिक्लेरेशन ऑफ सॉल्वेंसी, ये अलग से सवाल आता है आपके पेपर्स में, तो ये आपने ध्यान से पढ़ना है कि डिक्लेरेशन ऑफ सॉल्वेंसी जो मैंने अभी आपको बताया है क्या होता है, कि जो डायरेक्टर्स हैं, मेजॉरिटी ऑफ डायरेक्टर्स एफिडेविट में ये देते हैं दैट हमारे ऊपर कोई भी डेट नहीं है, या अगर जो डेट है वो हम लिक्विडेशन के बाद पे ऑफ कर देंगे, और द कंपनी इज नॉट बीइंग लिक्विडेटेड टू डिफ्रॉड एनी पर्सन। हम अपनी कंपनी को किसी भी तरीके से डिफ्रॉड करने के लिए नहीं, वी आर नॉट डिफ्रॉडिंग एनीबॉडी, वी आर नॉट एक्चुअली हियर टू, हम अपनी मर्जी से वॉलंटरी लिक्विडेशन कर रहे हैं लेकिन किसी को फ्रॉड के लिए नहीं कर रहे हैं, ओके, एंड इज नॉट बीइंग लिक्विडेटेड टू डिफ्रॉड एनी पर्सन। तो ये जरूर करना है, और डिक्लेरेशन के साथ क्या लगता है, स्टेटमेंट्स लगती हैं, दो डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, ऑडिटेड फिनेंशियल स्टेटमेंट्स एंड रिकॉर्ड ऑफ बिजनेस ऑपरेशंस ऑफ द प्रीवियस टू इयर्स, पिछले दो साल की स्टेटमेंट ऑफ रिकॉर्ड एंड ऑडिटेड फिनेंशियल स्टेटमेंट्स लगती है, और फॉर द पीरियड सिंस इट्स इनकॉर्पोरेशन विच एवर इज लेटर, कोई भी तरीके से पिछले दो साल की तो लगेंगी ही, एंड वैल्यूएशन ऑफ एसेट्स ऑफ द कंपनी, वो भी लगाया जाता है, विच इज प्रिपेयर्ड बाय अ रजिस्टर्ड वैल्यूअर।
रजिस्टर्ड वैल्यूअर कौन होता है, जो जिनका काम ही वैल्यूएशन ऑफ एसेट्स ऑफ द कंपनी होता है, कि हमारे पास कितनी वैल्यू के एसेट्स हैं एट दैट पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम, ठीक है। उसके बाद स्टेप टू, पासिंग ऑफ स्पेशल रेजोल्यूशन और ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन बाय द कॉन्ट्रीब्यूटरीज, जो भी मेंबर्स हैं, शेयर होल्डर्स हैं, उनसे अप्रूवल लेना होता है कि ठीक है, अगर आप वॉलंटरी लिक्विडेशन चाह रहे हो, कोई बात नहीं, वी अग्री टू इट। दे कैन पास स्पेशल रेजोल्यूशन और ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन फॉर अप्रूविंग द प्रपोजल ऑफ वॉलंटरी लिक्विडेशन एंड अपॉइंटमेंट ऑफ लिक्विडेटर विद इन 4 वीक्स ऑफ डिक्लेरेशन। ये स्टेप्स हैं, ये आपको प्लीज ध्यान रखना है, ठीक है, ये स्टेप्स हैं, ये जरूर आपने याद रखना है, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम एग्जाम्स पॉइंट ऑफ व्यू ऑल्सो। इफ अ कॉर्पोरेट पर्सन ओज डेट्स, अप्रूवल ऑफ 2/3 मेजोरिटी ऑफ क्रेडिटर्स भी देना है हमें, जिनसे हमने पैसा ले रखा है, जिनसे कंपनी ने पैसा ले रखा है, 2/3 मेजोरिटी ऑफ क्रेडिटर से भी अप्रूवल लेना पड़ेगा अलॉन्ग विद दिस कॉन्ट्रीब्यूटरीज रेजोल्यूशन। कॉन्ट्रीब्यूटरीज का भी रेजोल्यूशन लेना है, मतलब जो मेंबर्स हैं, जो शेयर होल्डर्स हैं, उनका भी रेजोल्यूशन लेना है, और अगर कंपनी डेट ओन करती है तो उनसे भी अप्रूवल लेना पड़ेगा। उसके बाद पब्लिक अनाउंसमेंट इन्वाइटिंग क्लेम्स ऑफ स्टेक होल्डर्स। ऐसा तो है नहीं कि सिर्फ 2 तरीके के लोग होते हैं कंपनी में, एक शेयर होल्डर्स और एक क्रेडिटर्स, देर आर एन नंबर ऑफ पीपल हु आर स्टेक होल्डर्स। एम्प्लॉयज भी स्टेक होल्डर्स होते हैं, देर आर सप्लायर्स जिनसे हम हमारी काम, हम जो भी काम करते हैं, जो बिजनेस करते हैं, देर आर सप्लायर्स, देर आर सो मेनी पीपल हु कैन बी द स्टेक होल्डर्स। तो हम पब्लिक अनाउंसमेंट करते हैं कि हम वॉलंटरी लिक्विडेशन में जा रहे हैं, आपका जो जो स्टेक है, मतलब आप, अगर आपका पैसा निकलता है हमारी कंपनी से, तो वो भी आप विद इन 5 डेज ऑफ दिस अनाउंसमेंट अपॉइंट, यू नो, पब्लिक अनाउंसमेंट इनवाइटिंग क्लेम्स ऑफ ऑल स्टेक होल्डर्स विद इन 5 डेज ऑफ हिज अपॉइंटमेंट इन न्यूज़पेपर एज वेल एज वेबसाइट ऑफ कॉर्पोरेट पर्सन एंड आस्किंग देम टू सबमिट विद इन 30 डेज। 5 डेज ऑफ अनाउंस, यू नो, समथिंग इज हियर अ लिटिल, मुझे कुछ लैंग्वेज में गड़बड़ लग रही है। इसका मतलब बस यही है कि आपने ये ध्यान रखना है कि जो पब्लिक अनाउंसमेंट होगी, जो क्लेम्स लिए जाएंगे, आपने उन क्लेम्स को बोलना है कि आप इमीडिएटली सबमिट करें विद इन 30 डेज ऑफ द लिक्विडेशन कमेंसमेंट डेट, ठीक है, ओके। हमें पब्लिक अनाउंसमेंट करनी है लिक्विडेटर की अपॉइंटमेंट के 5 दिन के अंदर अंदर, ओके। इंटीमेशन टू द आरओसी एंड आईबीबीआई अबाउट द कॉन्ट्रीब्यूटरी रेजोल्यूशन। नाउ व्हाट इज आईबीबीआई? ये एक अथॉरिटी है जो आईबीसी एक्ट के अंडर आता है, और इसका जो फुल फॉर्म है आईबीबीआई का, वो है, देयर इज अ फुल फॉर्म ऑफ आईबीबीआई व्हिच इज बैंकरप्सी, एग्जैक्ट फुल फॉर्म द इनसॉल्वेंसी एंड बैंकरप्सी बोर्ड ऑफ इंडिया। द फुल फॉर्म इज द इनसॉल्वेंसी एंड बैंकरप्सी बोर्ड ऑफ इंडिया। It is a regulator of, you know, insolvency professionals, insolvency agencies. ये एक regulator है, जैसे हर एक act का एक regulator होता है, उसी तरीके से IBBI इसका regulator है। तो उनको भी inform करना है about the resolution of the contributories, resolution, जो creditors का approval है, वो सारी चीजें यहाँ पर जाएंगी। Preparation of preliminary report about the capital structure, estimates of assets, ये कौन बनाता है? Liquidator बनाएगा। जो liquidator यहाँ appoint हुआ है, इधर, he will be making the preliminary report, proposed plan of action, कि अभी हम आगे क्या करने वाले हैं, okay? Contributory resolution के 45 दिन के अंदर अंदर, this will be done, okay? There is I'll come back to the PPT. उसके बाद also there are a certain things which need to be done. There are many steps. Where it has gone? Just give me a second.
I don't know. Something is wrong. Just give me a second. Just give me a second, I'll just be back. Yeah, it is here. Another, the next steps which were there. Step 6, verification of claims. Okay, verification of claims within 30 days from the last date of receipt. Ye bhi kaun karta hai? Ye bhi liquidator karta hai. Okay. This is also done by the liquidator. He verifies the claims. जो भी claims आए हैं, जो stakeholders ने claim किए हैं, obviously they need to be verified. Then एक bank account open किया जाता है with the name of the corporate person. जो भी company है, जो voluntary liquidation में जा रही है, in the scheduled bank, जो भी bank specified है, ताकि जितना भी जो भी assets बेचे जाएंगे, उनका जो भी पैसा है जो realize होगा वो उस particular bank account में डाल दिया जाएगा. Sale of assets, recovery of money dues to the corporate person's realization of uncalled capital, मतलब कि जिन जिन लोगों ने capital अभी तक उन्होंने calls pay नहीं करी है उनसे वो भी लिया जाएगा. अगर 10 रुपए पे अभी तक सिर्फ 4 रुपए दिए हैं या 5 रुपए दिए हैं per share, तो that also will be called. Distribution of proceeds from realization within 6 months of receipt from the stakeholder. Submission of final report of liquidator to ROC and IBBI. And application of NCLT for DISLI. देखिए आप कितना सारा कुछ है. आप लोग, it is the best way to make small notes. वैसे तो this is more than enough. जो this is a screenshot from the book only. मैंने एक book में से screenshot लिया है because I found this step by step very good. रीना चड्ढा करके एक book है corporate laws की. I have taken this screenshot from that book. So this is a very nicely, you know, उन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से इस पूरे process को summary बनाकर डाल दिया है. So you have to do it this way only. It is easy to remember also, step by step, what all happens after each step. So, next step is the submission of NCLT, order of dissolution with ROC, within 14 days of the receipt of dissolution. So, it's voluntary liquidation. You have to keep so much attention. Voluntary liquidation, there is no default in payment. Okay, you just have to remember this, that there is no type of default in payment which has happened in voluntary liquidation. Okay, another thing, ab jo hum karenge wo hai insolvency and bankruptcy code ka dusra hissa. Ab agar default ho to kya hoga? Aap samajh rahe hain meri baat, what I am trying to say. Now we will be doing this corporate insolvency resolution process where any corporate debtor commits default. Corporate debtor matlab company jisne paisa dena hai, it commits a default. Okay, a financial creditor jisko paisa dena hai ya fir operational creditor matlab ki jo supplier ho gaya jiske sath kaam kiya ja raha tha, or the corporate debtor itself, inme se koi bhi aadmi may initiate the corporate insolvency resolution process. Aur ab ye resolution process kya hai, we'll study. Okay, I don't know what has happened here, some sort of problem. I'll just
do it again, okay? ओके, कमिंग बैक टू द इंसॉल्वेंसी प्रोसेस. अब ये प्रोसेस है जब कोई कंपनी डिफॉल्ट कमिट कर देती है. जो हमने वॉलंटरी लिक्विडेशन किया था, मैं बार बार इस चीज को रिट्रेट कर रही हूँ, उसके अंदर किसी भी तरीके का डिफॉल्ट नहीं है. उसको बोलते हैं वॉलंटरी लिक्विडेशन, जो पहले कंपनीज एक्ट के अंडर आता था, अब वो आईबीसी 2016 के अंडर आ गया है. लेकिन अब हम दूसरा प्रोसेस कर रहे हैं. ये दूसरा प्रोसेस है, इट इज अ डिफरेंट प्रोसेस. प्लीज अंडरस्टैंड एंड राइट इट समवेयर, बिकॉज लेटर ऑन यू विल फॉरगेट. देन इंसॉल्वेंसी रेजोल्यूशन प्रोसेस एज पर इंसॉल्वेंसी बैंकरप्सी कोड क्या कहता है? इफ कंपनी मेक्स अ डिफॉल्ट, अगर कंपनी एक डिफॉल्ट कर जाती है, मिनिमम अमाउंट ऑफ डिफॉल्ट है 1,00,000 रुपए. और किसको देना होता पैसा? या तो फाइनेंशियल क्रेडिटर, या तो किसी बैंक से ले रखा है, या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से ले रखा है, उसका पैसा वापस नहीं कर पाई, या कोई ऑपरेशनल क्रेडिटर जिसके साथ काम किया जा रहा है, जैसे एम्प्लॉयज हो गए या सप्लायर्स हो गए जिनसे रॉ मटेरियल लिया था, उनका पैसा नहीं दे पा रहा, या फिर कंपनी खुद अपने आप ही, अगर उसने 1,00,000 रुपए किसी का नहीं दिया. इन तीनों में से कोई भी इसके लिए एप्लीकेशन डाल सकता है कंपनी के लिए कि this person has, this company has not paid this much amount, which should be of course more than 1,00,000. Minimum amount of default इसके अंदर 1,00,000 रुपए का होना ही होना चाहिए. अगर 1,00,000 रुपए या 1,00,000 रुपए से ज्यादा का default करा है कंपनी ने, तो या financial creditor या operational creditor या corporate company खुद एक application डाल सकती है, okay? फॉर इनिशिएटिंग इनसॉल्वेंसी रेजोल्यूशन प्रोसेस विद एनसीएलटी, ओके, आफ्टर गेटिंग अप्रूवल ऑफ 3/4 शेयर होल्डर्स, एंड डेट ऑफ फाइलिंग द एप्लीकेशन विल बी रेफर्ड टू एज द इनिशिएशन डेट. ठीक है, अब एनसीएलटी पे डिपेंड करता है कि आगे क्या होगा. एनसीएलटी या तो उस एप्लीकेशन को एक्सेप्ट करेगी या तो एप्लीकेशन को रिजेक्ट करेगी. ठीक है, अब उसके बाद क्या होता है? अपॉइंटमेंट ऑफ आईआरपी. IRP माने इंटरिम रेजोल्यूशन प्रोफेशनल. इंटरिम ये रेजोल्यूशन प्रोफेशनल कौन होता है? रेजोल्यूशन प्रोफेशनल का मतलब है ही इज गोइंग टू बी द पर्सन हु इज गोइंग टू टेक केयर ऑफ ऑल द प्रोसीडिंग्स. जो भी प्रोसीडिंग्स होंगी आगे जाकर, जिस भी तरीके से एसेट्स के बारे में बात होगी, वैल्यूएशन होगा एसेट्स का, वो सब कुछ आईआरपी करेगा. आईआरपी इंटरिम क्यों बोला जा रहा है? क्योंकि अभी तो इसको अपॉइंट किया जाता है बाय द एनसीएलटी स्टार्टिंग में. ओके, बाय स्टार्टिंग में एनसीएलटी अपॉइंट कर देता है इंटरिम, अभी फॉर द टाइम बीइंग के लिए. जब तक रेजोल्यूशन प्रोफेशनल अपॉइंट नहीं हो जाता तब तक. उसके बाद फॉर्मेशन ऑफ कमिटी ऑफ क्रेडिटर्स. कमिटी ऑफ क्रेडिटर्स बनता है, जैसे कि फाइनेंशियल क्रेडिटर्स हैं, उनका जितने भी क्रेडिटर्स हैं उन सबकी एक कमिटी बनाई जाती है. अब इस कमिटी में व्हाट हैपेंस? सबसे पहले एक रेजोल्यूशन प्रोफेशनल अपॉइंट होता है. अब ये कौन था? आईआरपी, जो ट्रिब्यूनल ने दे दिया कि ठीक है अभी फिलहाल के लिए ये है आईआरपी आपका, यू स्टार्ट विद दिस पर्सन. जब कमिटी ऑफ क्रेडिटर्स बन जाती है, उसके बाद कमिटी ऑफ क्रेडिटर्स अपॉइंटमेंट ऑफ आरपी इज डन. आरपी क्या है? रेजोल्यूशन प्रोफेशनल एक अपॉइंट किया जाता है within 6-7 days of formation of COC. ठीक है, अब इसके बाद जो resolution professional है, यहाँ से हम आ जाएंगे, जो resolution professional है वो memorandum बनाएगा, relevant information इकट्ठी करेगा कि भाई किस किस का पैसा देना है, कैसे
वाइंडिंग अप होनी है कंपनी की, किस तरीके से लिक्विडेशन होना है. नाउ दिस रेजोल्यूशन प्रोफेशनल विल टेक ओवर. जनरली क्या होता है, ये जो आईआरपी अगर इसका काम थोड़ा ठीक है तो इसी को ही रेजोल्यूशन प्रोफेशनल बना दिया जाता है, इसी को बना देती है क्रेडिटर्स की कमेटी, इसी को रेजोल्यूशन प्रोफेशनल बना दिया जाता है ऑफिशियली. ठीक है, अब ये जो प्लान बनाया था आरपी ने, रेजोल्यूशन प्रोफेशनल ने, उस प्लान को अप्रूव करना पड़ता है 66% ऑफ द क्रेडिटर्स. 66% ऑफ द क्रेडिटर्स की को वोटिंग करनी पड़ती है फेवर में इन ऑर्डर टू अप्रूव द प्लान मेड बाय द रेजोल्यूशन प्रोफेशनल. अब रेजोल्यूशन प्लान जब क्रेडिट सीओसी अप्रूव कर देती है, कमिटी ऑफ क्रेडिटर्स अप्रूव कर देती है, फिर वो रेजोल्यूशन प्लान अप्रूव बाय एनसीएलटी होता है. ओके, और एनसीएलटी देन शैल पास ऑर्डर फॉर लिक्विडेशन. अब वो रेजोल्यूशन प्लान अप्रूव कर दिया जाएगा या फिर लिक्विडेशन के लिए एनसीएलटी ऑर्डर पास कर देगी. देन कंपनी अगर प्लान अप्रूव हो गया है कि किस तरीके से हम लोग इसको ठीक ठाक कर सकते हैं, यू नो रेजोल्यूशन प्लान दो तरीके से, एनसीएलटी अगर अप्रूव कर देती है तब तो वो कहते हैं चलो कंपनी को हम रिवाइव करने की कोशिश करते हैं, ठीक है, पे ऑफ करेंगे, डेट्स पे ऑफ करेंगे और रीस्ट्रक्चर करते हैं. या फिर अगर रेजोल्यूशन प्लान यू नो लगता है कि एनसीएलटी ने अप्रूव नहीं किया है तो वो लिक्विडेशन के लिए डाल सकती है कंपनी को. ऑन रिजेक्शन ऑफ रेजोल्यूशन प्लान बाय एनसीएलटी ऑन टेक्निकल ग्राउंड्स, या फिर सीओसी को रेजोल्यूशन प्रोसेस अच्छा नहीं लगता जो भी आरपी ने दिया है, सीओसी डज नॉट अप्रूव द रेजोल्यूशन प्लान, या ऑन एप्लीकेशन ऑफ एडवर्सली अफेक्टेड पर्सन, कोई भी एप्लीकेशन दे सकता है कि यह रेजोल्यूशन प्लान ठीक नहीं है. ऑन फेलियर ऑफ सीओसी टू फॉलो द टाइमलाइन क्या होगा, लिक्विडेशन प्रोसेस शुरू हो जाता है. अब लिक्विडेशन प्रोसेस में क्या हो रहा है, अपॉइंट आईआरपी एज लिक्विडेटर. दिस कैन बी यू नो एक लिक्विडेटर अपॉइंट किया जाता है बाय द एनसीएलटी, देन एक फॉर्म ऑफ लिक्विडेशन ट्रस्ट शुरू हो जाता है, देन कंट्रोल ऑफ ऑल एसेट्स गोज टू द लिक्विडेटर, देन डिटर्मिन द वैल्यू ऑफ क्रेडिटर्स क्लेम, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एसेट्स, डिसोल्यूशन ऑफ डेटर. अब ये कहानी बड़ी लंबी है, आप लोग एक बारी और अच्छे से समझो जो मैं कह रही हूँ. ये क्या है, ये हमने पहले किया वॉलंटरी लिक्विडेशन, जब कंपनी कहती है कि भाई मुझसे हमें तो भाई लिक्विडेट कर दो क्योंकि हमने कोई पैसा नहीं देना, बस हम लोग अब कंपनी को बंद करना चाहते हैं. कोई भी रीजन हो सकता है, डायरेक्टर्स की आपस में ज्यादा नहीं है, यू नो मैनेजमेंट इतनी अच्छी नहीं है, खुद वो चाहते अनइंटरेस्टेड है लोग, दे डोंट वॉन्ट टू कंटिन्यू विद द कंपनी. ठीक है, तब वो कहते हैं हमें वॉलंटरी लिक्विडेट कर दो, और हम वॉलंटरी लिक्विडेशन के लिए जाना चाहते हैं, हमारे पास किसी भी तरीके का कोई भी डिफॉल्ट नहीं है, डेट नहीं देना हमने, वो प्रोसेस है जो हमने पहले फॉलो किया था. ठीक है, ये प्रोसेस है इंसॉल्वेंसी रेजोल्यूशन प्रोसेस, इसको बोलते हैं इंसॉल्वेंसी रेजोल्यूशन प्रोसेस. ये कब होता है, जब किसी कंपनी ने मिनिमम 1,00,000 रुपए देना होता है. मिनिमम 1,00,000 रुपए किसका देना है, या तो फाइनेंशियल क्रेडिटर का देना हो, किसी ऑपरेशनल क्रेडिटर का देना हो, या किसी ऑपरेशनल क्रेडिटर का देना हो. फाइनेंशियल क्रेडिटर का देना हो मतलब बैंक से लोन लिया हुआ है वो पे ऑफ नहीं हो पा रहा. ऑपरेशनल क्रेडिटर का मतलब है कि किसी सप्लायर का पैसा नहीं दे पा रहा या एम्प्लॉयज को नहीं दे पा रहा पैसा. तो इनमें से क्या होता है, इनमें से कोई भी इन तीनों में से, या तो कंपनी खुद, या फाइनेंशियल क्रेडिटर, या ऑपरेशनल क्रेडिटर, क्या कर सकते हैं, एप्लीकेशन डाल सकते हैं इंसॉल्वेंसी रेजोल्यूशन प्रोसेस के लिए. And this would need approval of 3/4 of the shareholders. ठीक है, अब क्या होगा, प्रोसेस स्टार्ट होगा. एप्लीकेशन या तो एक्सेप्ट हो जाएगी या रिजेक्ट हो जाएगी. रिजेक्ट किस बेसिस पे होती है, अगर यू नो प्रोविजन ऑफ द लॉ आर नॉट फॉलोड. एक्सेप्ट होती है एप्लीकेशन तो क्या होता है, एक एनसीएलटी एक आईआरपी दे देता है कि अभी मैं आपको ये एक बंदा अपॉइंट करके दे रहा हूँ, आप इससे स्टार्ट करो प्रोसीडिंग्स. ठीक है, बाद में सब कुछ जो भी होगा वो क्रेडिटर्स के हिसाब से होगा, कमिटी ऑफ क्रेडिटर्स के हिसाब से होगा. तो जब आईआरपी होता है तो आईआरपी कमिटी ऑफ क्रेडिटर्स को इन्फॉर्मेशन देना शुरू करते हैं. दैट पर्सन विल स्टार्ट गिविंग इन्फॉर्मेशन टू कमिटी ऑफ क्रेडिटर्स कि भाई ऐसे ऐसे कंपनी ने इंसॉल्वेंसी डाली है, मैं आपका आईआरपी अपॉइंट हुआ हूँ, आप एक कमिटी बना लीजिए, कहीं पर मिलिए और आरपी अपॉइंट कर लीजिए,
मैं तो इंटरिम हूँ, मुझे तो ट्रिब्यूनल ने अभी डाला है आपको इन्फॉर्म करने के लिए, सारी प्रोसीडिंग समझाने के लिए, डॉक्यूमेंटेशन के लिए बताया है। अब आप क्या करिए, एक आरपी को अपॉइंट कर लीजिए, ठीक है। जब कमिटी ऑफ कोर्स, कमिटी ऑफ क्रेडिटर्स बन जाती है तब आरपी अपॉइंट करना होता है विद इन 7 डेज, ठीक है। आरपी क्या करेंगे, वो सारी रेलेवेंट इंफॉर्मेशन गैदर करेंगे कंपनी के बारे में और एक रेजोल्यूशन प्लान देंगे। रेजोल्यूशन प्लान का मतलब है कि भाई हम लिक्विडेट नहीं करते, हम कंपनी को बंद नहीं करते, हम इसको रिस्ट्रक्चर करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। जब कंपनी को रिस्ट्रक्चर करने की कोशिश का एक प्लान दिया जाता है, वो प्लान 66% ऑफ द क्रेडिटर्स को पास करना होता है, ठीक है। अगर वो 66% ऑफ द क्रेडिटर्स पास करते हैं तो फिर वो एनसीएलटी के पास भी जाता है। जब क्रेडिटर्स पास कर देते हैं तो फिर फाइनल अप्रूवल एनसीएलटी के पास भी जाता है। अब एनसीएलटी या तो टेक्निकल ग्राउंड्स पे उस प्लान को फेल कर देती है, ठीक है। टेक्निकल ग्राउंड्स पे उस प्लान को फेल कर देगी कि भाई नहीं, इसके अंदर ये चीज ठीक नहीं लग रही, कुछ चीजें ठीक नहीं लग रही हैं, तो ये नहीं होगा। या तो अगर सीओसी मतलब कमिटी ऑफ क्रेडिटर्स रेजोल्यूशन प्रोसेस को, रेजोल्यूशन प्लान को फेल कर देते हैं, या फिर कोई एक आदमी या कोई भी एक एप्लीकेशन दे देता है कि ये जो रेजोल्यूशन प्लान है ये ठीक नहीं है, या फिर सीओसी बहुत देर लगा रही है काम करने के लिए, कमिटी ऑफ क्रेडिटर्स वो भी बहुत समय लगा रहे हैं, तो क्या होगा, फाइनली एनसीएलटी भी इसको डिसअप्रूव कर देगी रेजोल्यूशन प्लान को और कंपनी चली जाएगी लिक्विडेशन के लिए। और जब कंपनी लिक्विडेशन के लिए चली जाती है तो उसके जो सारे एसेट्स हैं उनको फिर एक लिक्विडेटर अपॉइंट होता है, वो सारे वैल्यू करेगा एसेट्स, उनको बेचेगा और फिर डेटर्स को, डेटर्स डिसॉल्व हो जाएंगे और जो बेच बाच के सारा का सारा पे ऑफ होगा क्रेडिटर्स को पैसा। अगर प्लान अप्रूव हो जाता है एनसीएलटी से तो क्या होगा, एनसीएलटी से जब प्लान अप्रूव हो जाता है तो कंपनी रीस्ट्रक्चर और रिवाइव होना शुरू हो जाती है। ये एक प्रोसेस है, आप यही फ्लो चार्ट कर लेंगे, दिस इज मोर देन इनफ, इट इज मोर देन इनफ। तो अब आप समझ पा रहे होंगे कि मैं क्या कहना चाह रही हूं। इंसॉल्वेंसी एंड बैंकरप्सी कोड में दो चीजें आ गई, इंसॉल्वेंसी रेजोल्यूशन प्रोसेस और वॉलंटरी लिक्विडेशन, अंडरस्टूड, और वॉलंटरी लिक्विडेशन। आई होप आई एम मेकिंग सेंस टू यू ऑल। समय की कमी के कारण आई एम ट्राइंग टू, आई एम गोइंग अ लिटिल फास्टर, बट आई थिंक आई एम ट्राइंग टू एक्सप्लेन यू वट आई हैव इन माई माइंड। अब फटाफट हम लोग डिपॉजिटरीज एक्ट के ऊपर आ जाते हैं, उसके बाद मैं लास्ट के 10 मिनट आपसे क्वेश्चन भी ले लूंगी जो भी मेरे पास आएंगे। डिपॉजिटरी एक्ट 1996, छोटा सा क्रक्स मैं आपको इसका बता देती हूँ कि भाई ये है क्या। बेसिकली हुआ क्या, सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो इंडियन कैपिटल मार्केट में थी, जो स्टॉक एक्सचेंजेस में जो प्रॉब्लम थी स्टार्टिंग में, वो ये थी कि सारा कुछ पेपर बेस्ड होता था, पेपर बेस्ड सेटलमेंट सिस्टम था, एवरीथिंग वाज पेपर बेस्ड, हर ट्रांजैक्शन जो भी होती थी वो यूज ऑफ पेपर वर्क से होती थी, फिजिकल डिलीवरीज होती थी, स्क्रिप्ट पोजेस मेनी प्रॉब्लम्स, मतलब कि जो शेयर्स की जो होती थी फिजिकल डिलीवरी होती थी, और बहुत समय जाता था, लॉन्ग सेटलमेंट पीरियड्स होते थे, लॉन्ग सेटलमेंट पीरियड्स, डिलेड सेटलमेंट्स होते थे, फेल्ड ट्रेड, हाई लेवल ऑफ फेल्ड ट्रेड, हाई कॉस्ट ऑफ ट्रांजैक्शन, क्योंकि सब कुछ पेपर था, शेयर सर्टिफिकेट बनता था, वो दिया जाता था, फिर इतने में वो बिक जाता था, देयर वाज बैड डिलीवरीज, मतलब कि टाइम इतना डिले हो जाता था, बहुत डिलीवरीज वर बैड। डिलीवरीज माने जो शेयर ट्रांसफर्स होते थे, शेयर पे जो बेचना और खरीदना होता था, बाइंग एंड सेलिंग ऑफ शेयर्स, वो बहुत ज्यादा खराब होता था ड्यू टू पेपर वर्क। फाइनली क्या हुआ, टू एलिमिनेट द पेपर वर्क एंड फैसिलिटेट स्क्रिप्टलेस ट्रेडिंग, स्क्रिप्टलेस ट्रेडिंग मतलब यू नो इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग, इलेक्ट्रॉनिकली सब कुछ हो, शॉर्टर सेटलमेंट पीरियड्स हो एंड लिक्विडिटी बढ़े स्टॉक मार्केट में, क्या किया गया, हम इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग पर आ गए। अब ये इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग क्या कहता है, इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग यही बोलता है कि डीमैट, आपने सुना होगा डीमैट अकाउंट, इट इज अ मॉडर्न सिस्टम ऑफ डिपॉजिटरीज, सब कुछ क्या होगा, ऑनलाइन होगा, सब कुछ यू हैव टू बाय सेल ऑनलाइन, यू हैव अ डीमैट अकाउंट इफ यू वॉन्ट टू
आप अगर स्टॉक एक्सचेंज में काम करना स्टॉक एक्सचेंज में डील करना चाहते हैं, आप बाइंग एंड सेलिंग ऑफ शेयर्स करना चाहते हैं, स्टॉक्स करना चाहते हैं, तो आपको एक डीमैट अकाउंट खोलना पड़ेगा डिपॉजिटरी के थ्रू. ओके, सो दिस डिपॉजिटरी सिस्टम स्टार्टेड इन इंडिया बाय प्रोवाइडिंग फॉर सेटिंग अप ऑफ वन और मोर डिपॉजिटरीज. अभी मैं बताऊंगी ये क्या होता है. टू एनेबल द इन्वेस्टर्स टू होल्ड सिक्योरिटीज इन नॉन फिजिकल फॉर्म नोन एज डीमैट फॉर्म. अब जो भी होगा, हमें फिजिकली शेयर सर्टिफिकेट्स नहीं मिलेंगे. अब सब कुछ जैसे आपका बैंक अकाउंट होता है, उसके अंदर पैसा है आपके पास, आप नेट बैंकिंग कर सकते हो, आप आराम से, आपको सब कुछ ऑनलाइन नजर आता है, उसी तरीके से आपका शेयर्स अकाउंट भी होगा. ओके, एंड टू इफेक्ट ट्रांसफर ऑफ सिक्योरिटीज बाय वे ऑफ बुक्स एंट्रीज मेंटेन्ड बाय द डिपॉजिटरी. डिपॉजिटरी मेंटेन करेगा हमारे शेयर अकाउंट, ठीक है, डीमैट अकाउंट. सो द मेन फंक्शन ऑफ द डिपॉजिटरी इज टू डीमटीरियलाइज द सिक्योरिटीज. अब डीमटीरियलाइज ऑफ सिक्योरिटीज का क्या मतलब है कि फिजिकल फॉर्म से इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में कन्वर्ट करना. ठीक है, तो एक एक करके मैं आपको चीजें समझाती हूँ. एसेंशियली चार प्लेयर होते हैं, और भी होते हैं, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंटली फोर प्लेयर्स. डीपी, डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट, डिपॉजिटरी बेनिफिशियल ओनर इन्वेस्टर, या इश्यूअर, जो कौन है, कंपनी. दिस इज अ कंपनी जिसके शेयर हम खरीदते हैं. ठीक है, डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट जो है डीपी, ये कौन होते हैं, जैसे इंडिया बुल्स, आईसीआईसीआई डायरेक्ट, इंडिया इंफोलाइन, जीरोधा, जो हमारे डीमैट अकाउंट्स खोलते हैं, ये होते हैं डीपीस, डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स. बेनिफिशियल ओनर्स कौन होते हैं, हम लोग, इन्वेस्टर्स. इश्यूअर कौन है, कंपनी जिसके शेयर्स हम खरीदते बेचते हैं. डिपॉजिटरी कौन है, डिपॉजिटरी है एक लिंक जो हम, जो कौन से हैं, एनडीएसएल, सीएसडीएल, मैं आपको अभी बताऊंगी कौन कौन है. ये सेबी से रजिस्टर्ड होते हैं, सेबी रजिस्टर करता है इनको. जो हमारे देश में अभी तक दो ही डिपॉजिटरीज हैं, ओके, जो क्या करते हैं, जो हमारा जो एक मीडियम है वो लिंक है, स्टॉक एक्सचेंज, डीपी और हम लोग के बीच में. अभी मैं बताती हूँ क्या है. इट इज सिमिलर टू अ बैंक. बेसिकली हमारे जो सारे अकाउंट्स है वो होते डीपी के पास ही है. डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट इज एन एजेंट, वो एक ब्रांच है बेसिकली. अभी आई विल टेल यू व्हाट. दो है एनएसडीएल, सीडीएसएल, नेशनल सिक्योरिटी डिपॉजिटरी लिमिटेड, सबसे पहले जो खुला था 1996 में. ओके, 1996 में फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक सिक्योरिटी डिपॉजिटरी इन इंडिया जो था वो एनएसडीएल था. और जो दूसरा खुला वो था सेंट्रल डिपॉजिटरी सर्विसेज लिमिटेड, ये भी डिपॉजिटरी है, दोनों मुंबई बेस्ड हैं और डीमैट फॉर्म में हमारी सिक्योरिटीज को होल्ड करते हैं. ठीक है, अब डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट कौन कौन हो सकता है. फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हो सकते हैं, बैंक्स हो सकते हैं, स्टॉक ब्रोकर्स हो सकते हैं. अब जैसे मैंने आपका ही सारे नाम लिए अभी, अब क्या होता है, दिस इज अ डिपॉजिटरी. ओके, ये है डीपी जिसके पास हम जाते हैं अपना अकाउंट खोलने के लिए, लेकिन सारी इंफॉर्मेशन बेसिकली इनके पास जाती है, इनके थ्रू, डीपी के थ्रू डिपॉजिटरीज के पास जाती है, क्योंकि एक्चुअल में उन्हीं के पास हमारा अकाउंट होता है. लेकिन डीपी एक तरीके से एजेंट्स होते हैं, दे आर एजेंट्स. अब आप सीधा एनएसडीएल या सीडीएसएल तो जा नहीं सकते, तो इनके सर्टन ब्रांच ऑफिसेज होते हैं एक तरीके से. डीपी इनके अंडर रजिस्टर्ड होते हैं और डिपॉजिटरी सेबी के अंडर रजिस्टर्ड होता है, उसके अंडर उसको अप्रूवल लेना पड़ता है फ्रॉम सेबी. ओके, सो डिपॉजिटरी सर्विसेज ओनली आफ्टर इट गेट्स प्रॉपर रजिस्ट्रेशन फ्रॉम सेबी. द रिलेशनशिप बिटवीन डीपी एंड डिपॉजिटरी इज गवर्न्ड बाय एन अग्रीमेंट. इन दोनों के बीच में एक अग्रीमेंट होता है, इन दोनों के बीच में बेसिकली, तो इन दोनों के बीच में भी हमने तो सिर्फ अकाउंट खुलवाया होता है. अब इससे आपको समझ में आएगा, ये हो गया डिपॉजिटरी. ये जो डिपॉजिटरी है ये सीएसडीएल है, और ओके, इट इज सीडीएसएल, ये रॉन्गली रिटन है, सेंट्रल डिपॉजिटरी सर्विसेज लिमिटेड, सीडीएसएल, और ये एनएसडीएल है.
अब डीपीज कौन से होते हैं, जैसे एसबीआई का हो गया, एचडीएफसी बैंक का भी इज वन ऑफ द डीपीज जो डीमैट करता है, आईसीआईसीआई डायरेक्ट, सिटी बैंक, इंडिया इंफोलाइन, इंडिया बुल्स, जीरोधा, ये सारे डीपीज हैं। और ये कौन है, हम कस्टमर्स हैं, हम इनके पास जाते हैं अपना अकाउंट खोलने के लिए, ये फर्दर इनके पास हमारी इंफॉर्मेशन देते हैं और ये फर्दर सेबी के पास हमारी इंफॉर्मेशन देते हैं। ठीक है, कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऑफ डिपॉजिटरी सिस्टम, बेसिकली ये सिस्टम है, एक इश्यूअर होगा, एक रजिस्ट्रार है, डीपी है, क्लियरिंग कॉर्पोरेशन मतलब सेटलमेंट रेट जहां पर होती है, देन इन्वेस्टर्स, देन बैंक। अब ये एक प्रोसेस है। अब देखिए, हम क्लाइंट है यहाँ पर, ठीक है, हम ब्रोकरेज देते हैं और ये जो ब्रोकर है ये कौन है, डीपी है, दिस इज अ डीपी। ओके, ये क्या करते हैं, सर्विसेज देते हैं क्लाइंट को, दिस पर्सन विल गिव सर्विसेज टू द क्लाइंट। अब दिस डीपी इज डायरेक्टली रिलेटेड विद आल्सो ट्रांजैक्टिंग विद डिपॉजिटरी। क्या करते हैं, डिपॉजिट और विड्रॉ द शेयर्स विद द डिपॉजिटरी, जो भी हमारे ऑर्डर्स होते हैं वो डिपॉजिटरी के पास जाते हैं। ओके, और डिपॉजिटरी फर्दर क्या करते हैं, व्हाट डज दिस दिस ऑर्गेनाइजेशन डू, दिस ऑर्गेनाइजेशन सेटल्स, हमने बाय किया, हमने सेल किया, सारे ट्रांसफर जो करते हैं वो डिपॉजिटरी करता है, सेलर अकाउंट से बायर अकाउंट तक ट्रांजैक्शन होती है थ्रू दिस सेटलमेंट कंपनी, जिसको क्लियरिंग कॉर्पोरेशन भी बोलते हैं। ओके, और ये जो क्लियरिंग कॉर्पोरेशन है ये क्या करता है, सेटल्स ट्रेड विद द एक्सचेंज, स्टॉक एक्सचेंज, राइट। अब ऑल्सो देन सेंड, दिस स्टॉक एक्सचेंज विल सेंड ऑर्डर्स एंड रिसीव ट्रेड दिस डीपी विल सेंड ऑर्डर्स हियर ऑल्सो एंड रिसीव ट्रेड कन्फर्मेशंस। अब देखिए ना, ये प्रोसेस एक जने से थोड़ी ना बनेगा, दिस इन्वॉल्व अ लॉट मेनी कॉन्स्टिट्यूएंट्स। हम तो सिर्फ क्लाइंट हैं, डीपी क्या करता है, डीपी डिपॉजिटरी के पास भी डिपॉजिट या विड्रॉ कराता है शेयर्स, और एक्सचेंज के पास भी ऑर्डर सेंड करता है। ओके, और फाइनली जब सेटलमेंट होती है थ्रू द डिपॉजिटरी, तब जाकर एक्सचेंज इनको कंफर्मेशन देता है। तो जो ये डीपी है इनका काम बहुत इंपॉर्टेंट होता है, सो दिस इज अ प्लेस विच इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट। और फिर काम शुरू होता है डिपॉजिटरी से, फिर क्लियरिंग कॉर्पोरेशन से, फिर एक्सचेंज पे, एक्सचेंज फाइनली जब कंफर्मेशन देते हैं तभी वो कहते हैं ना कि इमीडिएटली डीमैट अकाउंट में नहीं आपका शेयर्स आ जाते हैं, इट टेक्स वन डे टाइम। तो वो वन डे टाइम में ये सारा काम हो रहा होता है। देर इज अ डिफरेंस, देर इज एन एनोलॉजी डिफरेंस बिटवीन अ बैंक एंड अ डिपॉजिटरी। अ बैंक में क्या होता है, पैसा फंड्स आते हैं अकाउंट में, डिपॉजिटरी में क्या होता है, इट होल्ड सिक्योरिटीज, शेयर्स, डिबेंचर्स, इट होल्ड्स ऑल दोज थिंग्स। ठीक है, बैंक ट्रांसफर फंड्स बिटवीन अकाउंट्स ऑन द इंस्ट्रक्शन ऑफ द अकाउंट होल्डर, एंड डिपॉजिटरी एक्चुअली ट्रांसफर सिक्योरिटीज बिटवीन अकाउंट्स ऑन द इंस्ट्रक्शन ऑफ द बेनिफिशियल ओनर, जो कौन है, इन्वेस्टर है, जो अकाउंट होल्डर है, उसमें सिक्योरिटीज ट्रांसफर होती है, इसमें पैसा ट्रांसफर होता है, राइट। बैंक फैसिलिटेट्स ट्रांसफर विदाउट हैविंग टू हैंडल मनी, एंड डिपॉजिटरी फैसिलिटेट्स ट्रांसफर ऑफ ओनरशिप विदाउट हैविंग टू हैंडल सिक्योर। बेसिकली ये सारा वर्चुअल ट्रांजैक्शंस है, ऑनलाइन हो रही है, एक्चुअल में तो फिजिकली थोड़ा करना होता है। अगर आप किसी के अकाउंट में 40,000 रुपीज डाल रहे हो, राइट, अपने अकाउंट से किसी के अकाउंट में 40,000 रुपीज डाल रहे हो, तो आप एक्चुअली करेंसी को थोड़ी ना हैंडल कर रहे हो, आप तो सीधा नेट बैंकिंग के थ्रू किसी भी तरीके से यू कैन ट्रांसफर मनी। सिमिलरली डिपॉजिटरी भी शेयर सर्टिफिकेट्स को हैंडल नहीं कर रहा, सिर्फ ओनरशिप ट्रांसफर करता है फ्रॉम वन अकाउंट टू अनदर। सो बैंक क्या करता है, सेफ कीपिंग ऑफ मनी, एंड डिपॉजिटरी क्या करता है, सेफ कीपिंग ऑफ सिक्योरिटीज। ठीक है, अब इसके अंदर दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो आपने करनी है। प्रोसेस ऑफ डीमटीरियलाइजेशन, ये बहुत ज्यादा पूछा जाता है एग्जामिनेशन में, आप पास्ट पेपर्स जब देखेंगे, प्रोसेस ऑफ डीमटीरियलाइजेशन इज आस्क्ड अलॉट। ओके, यहाँ पर सारा कुछ डिटेल मेंशन्ड है, इन्वेस्टर है, ओके, वो क्या करते थे, स्टार्ट कैसे हुआ था डीमैट का प्रोसेस। अगर आप चाहते हैं आपके कुछ शेयर्स
भी डीमैट हो जाए, जो पहले फिजिकल फॉर्म में थे अब वो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में हो जाए, इन्वेस्टर क्या करते हैं, सर्टिफिकेट्स, जो शेयर सर्टिफिकेट्स है डीफेज्ड, मतलब वो फिजिकल फॉर्म में जो सर्टिफिकेट्स जिनका विच आर एक्चुअली टू बी कन्वर्टेड इनटू इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म, और डीमटीरियलाइजेशन रिक्वेस्ट फॉर्म लेकर फिल्ड इन ट्रिप्लीकेट. ट्रिप्लीकेट मतलब वो जगह जगह जाना होता है. दैट DRF, दैट इज डीमैट रिक्वेस्ट फॉर्म, हैज टू गो टू एन नंबर ऑफ प्लेसेस, तो वो 3 कॉपीज में फिल करके हमें DP को देना होता है. DP क्या करेगा, इंटीमेट्स NSDL, जहाँ जहां पर भी वो रजिस्टर्ड है. DP NSDL में भी रजिस्टर हो सकता है, वो CDSL में भी रजिस्टर हो सकता है, किसी भी एक डिपॉजिटरी में वो रजिस्टर हो सकता है. वो क्या करेगा, DP इंटीमेट्स NSDL कि भाई इस इन्वेस्टर का हमने डीमैट की रिक्वेस्ट आई है. ठीक, DP सबमिट्स द सर्टिफिकेट्स, पहले तो यहां पे जाएंगे, एंड DP ऑल्सो सबमिट्स द सर्टिफिकेट्स टू द रजिस्ट्रार. आपको यहाँ पे दिख रहा होगा 1, 2, 3, राइट. देन NSDL व्हाट डज इट डू, रजिस्ट्रार, बेसिकली रजिस्ट्रार कंफर्म्स द डीमैट रिक्वेस्ट फ्रॉम NSDL. इन्होंने यहां पर दिया, लेकिन रजिस्ट्रार क्या कहते हैं, ये फर्दर कंफर्म करते हैं डिपॉजिटरी से कि क्या कोई ऐसी रिक्वेस्ट आई है, तो हाँ जी, रजिस्ट्रार वैलिडेट्स द रिक्वेस्ट एंड अपडेट्स द रिकॉर्ड्स एंड इन्फॉर्म्स द, फाइनली अगेन इट इन्फॉर्म्स द डिपॉजिटरी. फिर NSDL क्या करेंगे, क्रेडिट्स द DP's अकाउंट एंड इन्फॉर्म्स द DP, एंड डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट इन्फॉर्म्स द इन्वेस्टर. तो इसलिए जो DRF है उसको 3 उसमें मांगा जाता है ट्रिप्लीकेट में, क्योंकि वो NSDL के पास एक कॉपी जाती है, रजिस्ट्रार के पास एक कॉपी जाती है, और DP के पास एक कॉपी रहती है. डिपॉजिटरी जो NSDL या CSDL, CDSL जो भी हो, डिपॉजिटरी वुड रजिस्ट्रार वुड वैलिडेट इट, ओके, और चेक ऑल द फिजिकल फॉर्म, जो जिस भी तरीके से सर्टिफिकेट्स हैं, डिपॉजिटरी देन क्रेडिट्स द अकाउंट ऑफ द इन्वेस्टर, अपडेट्स द अकाउंट ऑफ द इन्वेस्टर एंड इन्फॉर्म्स द DP. DP के अकाउंट को पहले अपडेट किया जाता है, फिर वो फर्दर इन्वेस्टर के अकाउंट को अपडेट करता है. 15 दिन से के करीब का ये समय होता है डीमैट अकाउंट को ओपन करने का, और अगर बहुत सारे सर्टिफिकेट्स हैं तो टाइम ज्यादा भी लग सकता है, डिपेंडिंग अपॉन द वॉल्यूम ऑफ थिंग्स. अब एक कॉन्सेप्ट है रीमैट का, रीमटीरियलाइजेशन. जब हमें इसमें क्या होता है, हमें ई फॉर्म से अगेन वी आर गोइंग टू, वी डू नॉट वॉन्ट इट, वी अगेन आर गोइंग बैक टू द फिजिकल फॉर्म. ओके, तब वैसे अब ये जनरली नहीं किया जाता, बट देन इट इज हाउ इट इज, वी हैव टू डू द प्रोसेस. इन्वेस्टर DP के पास जाएगा, बेनिफिशियल ओनर सबमिट्स RRF टू DP और डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट इन ट्रिप्लीकेट. अगेन DP intimates NSDL and the registrar. Again, it is confirmed by the, again it is confirmed by the registrar ki theek hai, all is set. Registrar updates accounts and prints certificates. Ab, so, aajkal this process is not happening. Basically, I will tell you why it is not happening. Okay? Kyunki 31st March 2019 ke baad फिजिकल सर्टिफिकेट्स की ट्रेडिंग बंद हो चुकी है. ओके, तो बट दिस यूज टू हैपन, रीमैट यूज टू हैपन, सर्टिफिकेट्स छपते थे और फिर उसके बाद दोज वर रजिस्ट्रार यूज टू डिस्पैच द सर्टिफिकेट्स डायरेक्टली टू द इन्वेस्टर्स. ओके, अब कुछ सेलियंट फीचर्स हैं डिपॉजिटरी एक्ट के, बहुत ज्यादा ये सवाल पूछा जाता है तो आप लोग समझ पाएंगे. अभी तक हम ये सब चीजें डिस्कस ऑलरेडी कर भी चुके हैं कि क्या सेलियंट फीचर्स हैं डिपॉजिटरी एक्ट के. ये डिपॉजिटरी विल बी रिक्वायर्ड टू बी रजिस्टर्ड विद सेबी, ये हम आपको बता चुकी हूँ. डिपॉजिटरी कौन सा, NSDL या CDSL, और उसको एक सर्टिफिकेट ऑफ कमेंसमेंट मिलता है, उससे पहले बिजनेस कैन नॉट बी स्टार्टेड. तो NSDL या CDSL ऑलरेडी हमारी 2 बिग डिपॉजिटरीज हैं. NSDL स्टार्टेड इन 1996, CSDL स्टार्टेड इन 1999. इन द डिपॉजिटरी सिस्टम, फिर देन दे हैव डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स या एजेंट्स जो अग्रीमेंट में आ जाते हैं डिपॉजिटरी के साथ कि हम इन्वेस्टर से कनेक्ट करेंगे
डीपीज गेट इन कनेक्शन विद डीपीज गेट कनेक्टेड विद द इन्वेस्टर्स. ठीक है, द सिक्योरिटीज हेल्ड इन द इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म विल बी फंजिबल, मतलब यू नो दे आर आइडेंटिकल, दे डू नॉट हैव एनी सॉर्ट ऑफ सर्टिफिकेट नंबर्स. जो फिजिकल सर्टिफिकेट पे होता था, फिजिकल सर्टिफिकेट पे क्या है, आपका सेपरेट एक डिस्टिंक्टिव फोलियो नंबर होगा, कोई सर्टिफिकेट नंबर होगा, डिफरेंट मीन्स, कोई डिफरेंट डिफरेंट कलर के सर्टिफिकेट्स होते थे, कोई येलो कलर का होता था, कोई किसी कलर का. लेकिन जो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में होते हैं वो आइडेंटिकल होते हैं. हमारे पास सिर्फ डिटेल आती है, हमने 10 शेयर खरीद लिए बजाज फाइनेंस के, 5 शेयर्स खरीद लिए, सिर्फ ये. सो दे आर आइडेंटिकल इन नेचर. सो द डिपॉजिटरीज वुड ओनली बी द रजिस्टर्ड ओनर्स, इनको हम रजिस्टर्ड ओनर्स भी बोलते हैं. इन्वेस्टर्स क्या होंगे, बेनिफिशियल ओनर्स. ओके, अब इसके बाद ownership changes in the depository system automatically on the basis of delivery versus payment. जैसे जैसे आप buying and selling करोगे, ownership will change. अब ये नहीं है, this is not there. Now it is not there, physical form wala. It is already been finished. The depository has been entrusted with the responsibility of, अगर किसी भी तरीके का loss हो जाता है तो डिपॉजिटरी इज इंटरेस्टेड विद द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ इंडेमनिफाइंग बेनिफिट. कोई भी गलती अगर डिपॉजिटरी की तरफ से होती है तो उसको नेग्लिजेंस के तौर पर बेनिफिशियल ओनर्स को उस पर्टिकुलर लॉस की भरपाई करनी पड़ेगी. देर इज नो स्टैम्प ड्यूटी इज चार्ज ऑन शेयर ट्रांसफर, क्योंकि वो पूरा ई ट्रेड हो गया है, वो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में हो गया है. प्लेज इज ऑल्सो अलाउड. नाउ वॉट इज प्लेज is allowed in depository by surrendering one's securities. Supposedly, pledging क्या है? Provisionally, हम क्या करते हैं? The securities are moved from the debtor's securities account to creditor's security का account. Provisionally, temporarily. जैसे कि मैंने किसी से loan ले रखा है तो मैं अपनी सिक्योरिटीज एज अ कोलैटरल सिक्योरिटी, मतलब अपनी सिक्योरिटीज उस तक उसके अकाउंट्स में ट्रांसफर करवा दूंगी, क्योंकि मैंने उससे लोन ले रखा है, राइट. एंड टिल द टाइम आई पे हिम बैक द लोन आई हैव प्लेज्ड माय सिक्योरिटीज, मैंने वो अपनी सिक्योरिटीज प्लेज कर दी है उसके पास. तो प्लेजिंग का मतलब क्या है कि आई हैव नॉट चेंज द यू नो द टाइटल or the ownership has not gone to the creditor, it is still with me only. Okay, till the time agar main default nahi karti hu, main agar jitna time mujhe loan wapas karne mein lagta hai aur main agar default nahi karti hu, tab tak jo title hai, jo ownership hai un securities ki, wo meri khud ki rahegi. It is as a collateral security, maine apne shares unke account mein transfer kar diye. तो प्लेज इज ऑल्सो अलाउड इन डिपॉजिटरी बाय सरेंडरिंग वन सिक्योरिटी सिक्योरिटीज एंड देन डिपॉजिटरी विल इंटरफेस विद द इन्वेस्टर्स थ्रू मार्केट इंटरमीडियरीज कॉल्ड एज डीपीज, जो हम अभी बात कर चुके हैं. ओके, सो दिस वॉज इट. वी हैव डन अलॉट इन दीज 3 डेज टाइम. वी हैव ऑलमोस्ट कवर्ड 3 यूनिट्स एंड आई हैव ट्राइड टू यू नो आई हैव ट्राइड to make you familiar with each and every aspect so that you will be able to understand. Now if you have any issues or doubts, you can just ask in the comments section, in your question answer section. My goodness. I think you people were not able to see the PPT for the last chapter. I'll just show you once. The Depository Act, we just spoke about all these things.
दैट इंडियन कैपिटल मार्केट में पेपर बेस्ड सेटलमेंट होता था. आई एम जस्ट क्विकली टेलिंग यू, अदरवाइज आप सुन चुके हैं सारी चीजें, राइट. इंडियन कैपिटल मार्केट में बहुत पेपर बेस्ड सेटलमेंट होता था, ई फॉर्म में लाया गया थ्रू द डिपॉजिटरी सिस्टम इन इंडिया. चार मेन प्लेयर्स होते हैं, डीपी, बेनिफिशियल ओनर, इश्यूअर और डिपॉजिटरी. डिपॉजिटरी हमारे देश में दो हैं जो सेबी के अप्रूवल के बाद बनते हैं, एक है एनएसडीएल और एक है सीडीएसएल. डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स कौन है, वो एजेंट्स होते हैं डिपॉजिटरी के, लाइक इंडिया बुल्स, जीरोधा, इंडिया इन्फोलाइन एक्सेट्रा एक्सेट्रा, जिनके पास सारा का सारा अकाउंट्स खुलते हैं. सो दिस इज व्हाट इट वाज ऑल अबाउट. देन ये एक प्रोसेस है, यू मिस्ड आउट ऑन अ लॉट ऑफ थिंग्स. ये एक प्रोसेस है जिसमें हम क्लाइंट हैं, हम डीपी को ब्रोकरेज देते हैं, वो हमें सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, डीपी डिपॉजिटरी के पास शेयर्स को डिपॉजिट या विड्रॉ करते हैं, और उसके बाद सेटलमेंट प्रोसीजर शुरू होता है, एंड देन एक्सचेंज आल्सो कंफर्म्स द डीपी अबाउट द सेटलमेंट प्रोसीजर. बैंक और डिपॉजिटरी में क्या डिफरेंस है, ये मैंने आपको बताया. बैंक मनी पे डील करता है और डिपॉजिटरी सिक्योरिटीज मतलब शेयर्स और डिबेंचर्स वगैरह में डील करता है. डीमैट का एक प्रोसेस है जो मैंने डिस्कस किया. ये 7 पॉइंट्स मैंने नीचे मेंशन करे हुए हैं. व्हाट डज इट से, इन्वेस्टर डीपी के पास जाता है अपना अकाउंट खुलवाने के लिए अपने फिजिकल शेयर सर्टिफिकेट्स लेकर, और फिजिकल शेयर सर्टिफिकेट्स लेने के बाद और एक मतलब मेरा डीमैट रिक्वेस्ट फॉर्म, जैसे आप अकाउंट होल्डिंग अकाउंट ओपनिंग फॉर्म बैंक्स में भरते हैं, यहाँ पर डीआरएफ भरा जाता है, राइट. वो ट्रिपलेट में भरा जाता है, मतलब तीन कॉपीज में भरा जाता है, एक एनएसडीएल के पास जाती है, एक रजिस्ट्रार के पास जाता है और एक इनके पास खुद रहता है. फिर कन्फर्मेशन डिपॉजिटरी रजिस्ट्रार से कन्फर्मेशन लेता है, रजिस्ट्रार उनको कन्फर्मेशन दे देता है और डिपॉजिटरी डीपी के अकाउंट को क्रेडिट कर देता है, और फर्दर डीपी इन्वेस्टर का अकाउंट खोल देता है और उनको इंटीमेट कर देता है. डीमैट एक प्रोसेस है जो फिजिकल सर्टिफिकेट्स को इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में करने के लिए यूज होता है, एंड अब इलेक्ट्रॉनिकली ट्रेडिंग के लिए यूज होता है, जब हम बाइंग एंड सेलिंग ऑफ शेयर्स इलेक्ट्रॉनिकली करते हैं. रीमैट एक रिवर्स है जिसके अंदर इलेक्ट्रॉनिक में को अब हम फिजिकल फॉर्म में कर देते हैं, बट मैंने आपको बताया ये अब बंद हो गया है, कि भाई बंद इन द सेंस कि रीमैट अब नहीं होता, क्योंकि अब फिजिकल शेयर्स जब तक वो डीमैट नहीं होंगे दे कैन नॉट बी यूज्ड फॉर ट्रेडिंग. ओके, सेलियंट फीचर्स अभी आपने सुने ही होंगे, सारे होते हैं. डिपॉजिटरी सेबी के पास रजिस्टर्ड होता है, और जो हमारे एजेंट्स हैं वो डीपीज, वो अग्रीमेंट में होते हैं डिपॉजिटरी के, ठीक है. सिक्योरिटी सारी मतलब एनएसडीएल और सीडीएसएल को हम रजिस्टर्ड ओनर्स भी बोलते हैं. ओके, और जो हमारे हम जो हैं क्लाइंट्स इन्वेस्टर्स, उनको हम बेनिफिशियल ओनर्स बोलते हैं. कंपनी जिसके हम शेयर्स खरीद या बेच रहे हैं वो इश्यूअर होती है, ठीक है, ऑलवेज रिमेंबर दिस. उसके बाद डिपॉजिटरी को की वजह से अगर बेनिफिशियल ओनर्स मतलब इन्वेस्टर्स को कोई लॉस हो रखा हो जाए तो डिपॉजिटरी उसकी भरपाई करता है. नो स्टैम्प ड्यूटी. देन प्लेज, प्लेज मैंने आपको बताया कि अगर हम अपनी सिक्योरिटीज मतलब शेयर्स को अपने क्रेडिटर के पास कोलैटरली भी रख सकते हैं, मतलब हमने उससे लोन लिया हुआ है तो एज अ कोलैटरल सिक्योरिटी मैं अपनी सिक्योरिटीज अपने शेयर्स उनके अकाउंट में ट्रांसफर कर सकती हूँ. मैं शेयर सिर्फ ट्रांसफर कर रही हूँ, ओनरशिप ट्रांसफर नहीं कर रही हूँ, क्योंकि मैंने लोन लिया हुआ है और मैं उसको पे करूंगी, ठीक है. सो दिस इज वॉट इट इज ऑल अबाउट. आई डोंट नो हाउ, बिकॉज ऑफ अ टेक्निकल ग्लिच this PPT did not get shared, but now I think ho gaya hai ye. If now you have any issue, you can, I am there for another 10 minutes, you can tell me. I have not, now I have done it. डीमैट
बेटा मैंने अभी देवा आई हैव जस्ट एक्सप्लेन्ड दैट डीमैट इज द डीमटेरियलाइजेशन. डीमैट अकाउंट हम तब खुलवाते हैं जब हमें ऑनलाइन ई इलेक्ट्रॉनिकली वी हैव टू ट्रेड इन आर बाइंग एंड सेलिंग ऑफ शेयर्स करना होता है. ओके, बाइंग एंड सेलिंग ऑफ शेयर्स विच इज डन इलेक्ट्रॉनिकली तब हम डीमैट अकाउंट खुलवाते हैं. हम अपने फिजिकल शेयर्स जो हमारे फिजिकल शेयर सर्टिफिकेट्स थे उनको हम इलेक्ट्रॉनिकली ट्रांसफर कर देते हैं ऑनलाइन. अब मुकुल नाउ आई हैव शोन इट. ओके नाउ आई हैव डन इट. आई डोंट थिंक यू हैव एनी इश्यूज. अगेन ओनली द पेटिशन एक एप्लीकेशन डाली जाती है देवानंद. पेटिशन इज एन एप्लीकेशन जो डाली जाती है टू इस केस में हमने ट्रिब्यूनल के केस में किया था कि व्हेन समबडी जब जब किसी को एप्लीकेशन डालनी है फॉर द स्टार्टिंग ऑफ द प्रोसेस ऑफ वाइंडिंग अप तो उसको हम एप्लीकेशन बोलते हैं. हमने जो लास्ट में करी वो डिपॉजिटरीज एक्ट 1996 करी है मयंक. आई थिंक नाउ मोर और लेस द थिंग्स आर सॉर्टेड. ये लास्ट की पीपीटी है आप फिर एक बार देख लीजिए जिनको जो मिस हो गया है. इट इज ओनली टॉकिंग अबाउट द प्रॉब्लम्स जो डिपॉजिटरीज पेपर बेस्ड की वजह से आया. हाई कॉस्ट ऑफ ट्रांजैक्शन, लॉन्ग सेटलमेंट पीरियड्स, ये सब हो रहा था. फिर इलेक्ट्रॉनिक मीन्स शुरू हुआ डिपॉजिटरी सिस्टम के थ्रू. उसमें किस तरीके से डिपॉजिटरीज हमारे एस्टैब्लिश हुए हैं NSDL और CDSL सेबी के अंडर ये रजिस्टर्ड होते हैं. DPs डिपॉजिटरी के साथ एक अग्रीमेंट में होते हैं. देखिए एक ये प्रोसेस है छोटा सा जो फॉलो होता है किस तरीके से जो डीपी है वो सेटलमेंट करता है ट्रेड की जो बाइंग एंड सेलिंग ऑफ शेयर्स होता है ऑनलाइन किस तरीके से होता है. देन देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन बैंक एंड डिपॉजिटरी. बैंक हमारा पैसा रखता है अपने पास अकाउंट में. डिपॉजिटरी हमारे शेयर्स रखते हैं. डीमैट अकाउंट किस तरीके से फंक्शन करता है. How does it function? Process of dematerialization, process of rematerialization, process of DMAT मतलब अपने physical share certificates को जब मैंने electronic form में करवाना होता है that is the process of DMAT. जब मैंने वापस electronic form को physical certificates में कराना होता है जो अब नहीं follow किया जाता ज़्यादा. Salient features of Depository Act. Finally, if anyone has any doubt, please ask. I am here for another 2 minutes. Okay, everyone, thank you so much. Goodbye.